साउंड इफेक्ट जो तुम्हारी वीडियो के लिए उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना कि खाने में नमक होता है। फॉर एग्जांपल तुम्हारे खाने में सब कुछ रहे पर नमक ना रहे तो कैसे लगेगा। सेम इसी तरह तुम्हारी वीडियो में कितनी भी तगड़ी एडिटिंग हो बट साउंड इफेक्ट ना हो तो तुम्हारे वीडियो ऑडियो को अट्रैक्टिव नहीं करेगा। वो 50%, 20% and also 2% ही वॉच करे but then so not because I will given you 150+ sound effects for your videos and these are all the sound effects that big creators use in their videos। So मैंने पर डिस्क्रिप्शन में ड्राइव फाइल का लिंक दिया हुआ है, जैसे तो उस लिंक पर क्लिक करो देन तो 150+ साउंड इफेक्ट मिल जाएगी। देन यहाँ से तो मैंने डाउनलोड कर सकते हो। ओके, जो नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए ये कमेंट्स में बता देना एंड नेक्स्ट वीडियो देखना चाहते हो तो यहाँ पर क्लिक करके इस वीडियो को देख